Yes, students, our today's topic is Struggle for Equality. Struggle for Equality, chapter of civics. If injustice, inequality, people have to face any kind of inequality, then what? They have right to struggle for that. Or they struggle. They raise their voice against such type of injustice. So in previous chapters, in civics, in the first chapter, I think you have read about Om Prakash Valmiki, Kanta, Ansari couple. Okay? You have read all about these type of people. Om Prakash Valmiki was discriminated in the school on the basis of caste. तो Om Prakash Valmiki को कास्ट बेस पे उसका डिस्क्रिमिनेशन हुआ, स्कूल में उसे डिस्क्रिमिनेट किया गया. एंड अंसारी कपल, दे हैड टू फेस डिस्क्रिमिनेशन ऑन द बेसिस ऑफ रिलीजन एज दे वर नॉट गिवन अपार्टमेंट ऑन रेंट इन हिंदू लोकेलिटी. मींस रिलीजन बेस पे डिस्क्रिमिनेशन, कास्ट बेस डिस्क्रिमिनेशन एज Om Prakash Valmiki फेस्ड, एंड गैप बिटवीन रिच एंड पुअर. तो कांता, she was made. So Kanta has had to face discrimination as she was made, and there was a lot of difference in the living standard of the owners and the jiske ghar mein wo kaam kar rahi thi unke aur Kanta ka living standard bahut farak tha. You have read all, okay? So in this chapter we are going to read about forest dwellers and about Adivasis. How these people face discrimination by the society, as these people were considered backward and they considered themselves cut off from the society due to economic status. Sometimes people have to face discrimination, or sometimes we have read about caste, religion. The constitution has given us right to freedom of religion. फिर भी कहीं ना कहीं religion के base पे differences हैं. As constitution has given us right to equality, there is no discrimination on the basis of caste, rich and poor, but still people have to face lots of discrimination in the society. Still they are discriminated by the society. So what should people do if they are discriminated by the society? So kai log to aise tolerate kar lete hain ki jo ho raha hai chalo ji jaane do kone do, use aise tolerate karte rehte hain, injustice hi tolerate kar lete hain. But sometimes people protest. कई बार लोग protest भी करते हैं, struggle करते हैं उस injustice के against, लोग struggle करते हैं, ठीक है? तो इस chapter में हमने सब कुछ पढ़ना है, and in this chapter हम ना तो caste base पढ़ रहे हैं, ना ही religion base discrimination पढ़ रहे हैं, उस red और ना ही rich and poor के base पे पढ़ रहे हैं, ठीक है? In this chapter you will read about how forest dwellers, आदिवासीज, दे वर डिस्क्रिमिनेटेड बाय द सोसाइटी. कैसे इन लोगों के साथ इनजस्टिस हुआ व्हेन फॉरेस्ट केम अंडर द कंट्रोल ऑफ द गवर्नमेंट, ठीक है? तो फॉरेस्ट ड्वेलर्स वर नॉट अलाउड टू लिव इन फॉरेस्ट एरियाज, दे हैड टू लीव दोज फॉरेस्ट एरियाज, उन्हें वो फॉरेस्ट एरियाज को छोड़ना पड़ा. फॉरेस्ट ड्वेलर्स को, दे हैव टू लीव दोज फॉरेस्ट एरियाज, दे लॉस्ट देयर ऑक्यूपेशंस, दे लॉस्ट देयर शेल्टर्स. तो इन लोगों को अपने घर बार छोड़ के जाना पड़ा और इनके ऑक्यूपेशन भी चले गए, ठीक है? बिकॉज दे वर नॉट अलाउड टू लिव इन फॉरेस्ट एरियाज एज दे वर फॉलिंग शिफ्टिंग कल्टीवेशन. फॉरेस्ट वर द मेन सोर्सेज ऑफ देयर लाइवलीहुड, बट जब उनसे फॉरेस्ट एरियाज ही छीन लिए गए, तो आप अपने आप सोचो कि दीज पीपल हैव टू फेस लॉट्स ऑफ प्रॉब्लम्स. अब कुछ तो इनमें से चुप करके बैठ गए, बट कईयों ने इस इनजस्टिस के अगेंस्ट आवाज उठाई. In this chapter we will read all. तो आप इसमें तवा मत्स्य संघ के बारे में पढ़ें. In this chapter we will read about तवा मत्स्य संघ. तवा मत्स्य संघ जो है ना, ये उन लोगों ने बनाया जिनके साथ इनजस्टिस हुआ, ठीक है? Now listen carefully. ये है क्या तवा मत्स्य संघ? It's an organization. It's an organization fighting for the rights of the displaced forest dwellers. ये एक organization है जो उन लोगों के rights के लिए लड़ी. Those who lost their shelters, who were displaced from the forest areas, जिन्हें forest areas में से बाहर निकाल दिया गया,
अब ये फॉरेस्ट डवेलर्स किस एरिया के थे? दीज फॉरेस्ट डवेलर्स ये जो थे मध्य प्रदेश के थे, सतपुरा फॉरेस्ट के थे. यू हैव टू लर्न हियर फर्स्ट ऑफ ऑल इन दिस चैप्टर यू विल रीड अबाउट तवमस्य संघ. तवमस्य संघ है क्या ये? अगर आपको पूछा जाए व्हाट डू मीन बाय तवमस्य संघ, इट्स एन ऑर्गेनाइजेशन दैट, ये ऑर्गेनाइजेशन है दैट फोर्ट फॉर द राइट्स ऑफ, इनके राइट्स के लिए लड़ी डिस्प्लेस्ड फॉरेस्ट ड्वेलर्स, फोर्ट फॉर द राइट्स ऑफ फॉरेस्ट ड्वेलर्स हु वर डिस्प्लेस्ड, जिन्हें के बाहर निकाल दिया गया. अब ये कौन से फॉरेस्ट के रहने वाले लोग थे? सतपुरा फॉरेस्ट. अब सतपुरा फॉरेस्ट कहाँ पे? मध्य प्रदेश. इट मीन्स हमने कहीं ना कहीं मध्य प्रदेश के बारे में पढ़ना है, ठीक है? तो जैसे आपने कुरनूल वाला पढ़ा, कुरनूल आंध्र प्रदेश. तो इन दिस चैप्टर वी विल रीड अबाउट मध्य प्रदेश, सतपुरा फॉरेस्ट कहाँ पे? मध्य प्रदेश. तवामत्स्य संघ है क्या? अभी आप साइड बाय साइड, मैं रीडिंग नहीं कह रही, मैं कह रही हूँ लर्न भी करते जाना. तवामत्स्य संघ एक ऑर्गेनाइजेशन किनके राइट्स के लिए लड़ी? दैट फोर्ट फॉर द राइट्स ऑफ फॉरेस्ट ड्वेलर्स who were displaced from the forest areas, who were not allowed to live in forest areas when forest came under the control of the government. These forest dwellers were displaced from the forest areas as they lost their shelters. इनके shelters चले गए क्योंकि forest इनके घर थे. So these people lost their shelters. अब ये कहाँ के लोग थे? सतपुरा forest. अब सतपुरा forest जो है वो कौन से state में है? मध्य प्रदेश. तो आपको इतना सा याद रखना, ठीक है? नेक्स्ट. अब हुआ क्या? तवा डैम स्टार्ट हुआ बनना. तवा डैम वाज स्टार्टेड टू बी बिल्ट इन 1958 में ना तवा डैम बनना था, ठीक? इन 1958 तवा डैम वाज स्टार्टेड टू बी बिल्ट. अब ये कंप्लीट हुआ 1978. मीन्स कितने ईयर्स लगे? 20 ईयर्स. तवा डैम बनना था, कौन से ईयर में स्टार्ट हुआ तवा डैम? 1958. कौन से ईयर में तवा डैम बन के कम्प्लीट हो गया? 1978. अब इस डैम बनने से क्या क्या हुआ? फॉरेस्ट डवेलर्स एज दे वर डिस्प्लेस्ड फ्रॉम द एरिया, उनको उस एरिया में से निकाल दिया गया, अब उनके पास कुछ भी नहीं बचा था. एंड फॉरेस्ट ड्वेलर्स अर्नड वेरी लिटल. अब उनके दे लॉस्ट देयर सोर्सेज ऑफ लाइवलीहुड. तो दे अर्नड वेरी लिटल. अब क्या किया इन्होंने, इन लोगों ने, गवर्नमेंट ने कोर्ट इनके साथ और इनजस्टिस कर दिया. वन मोर इनजस्टिस वाज डन विद दीस पीपल. और क्या किया, 1994 में गवर्नमेंट ने जो फिशिंग राइट थे ना, वो इन द तवा, तवा रिवर में से जो फिशिंग राइट थे ना, वो प्राइवेट कॉन्ट्रैक्टर को दे दिए. गवर्नमेंट गेव फिशिंग राइट टू प्राइवेट कॉन्ट्रैक्टर इन 1994. अब प्राइवेट कॉन्ट्रैक्टर ने क्या किया, लोकल जो पीपल थे ना, उनको उन्होंने जॉब्स नहीं दी, उनको उन्होंने अपने पास काम नहीं दिए, उन्होंने आउटसाइडर्स को काम दिए ताकि आउटसाइडर्स जो थे दे वर रेडी टू वर्क एट लो वेजेस. तो प्राइवेट कॉन्ट्रैक्टर्स गेव जॉब्स टू वर्कर्स हु वर रेडी टू वर्क एट लो वेजेस, दे गेव जॉब्स टू आउटसाइडर्स. उन्होंने वहां के रहने वाले लोगों को काम, लोकल पीपल को काम नहीं दिए जो उस एरिया में रहते थे. नो जॉब्स वर गिवन टू दीज पीपल एंड प्राइवेट कॉन्ट्रैक्टर हायर्ड वर्कर्स फ्रॉम द आउटसाइड एरिया. उन्होंने आउटसाइड एरिया के वर्कर्स को काम दे दिए. अब वर्कर्स जो थे लोकल, जो फिशरमैन थे, वो उनको काम भी नहीं मिले, उनके घर भी चले गए, दे लॉस्ट देयर शेल्टर्स, दे लॉस्ट देयर ऑक्यूपेशंस. तो उनकी कंडीशन डे बाय डे पुअर होती जा रही थी. अब दे ज्वाइन देयर हैंड्स, दीज वर्कर्स फिशरमैन, इन्होंने हैंड्स ज्वाइन कर लिए, ठीक है? एंड सेट अप एन ऑर्गेनाइजेशन जिसको मैंने अभी बताया, तवा मत्स्य संघ. इन्होंने एक ऑर्गेनाइजेशन बनाई, दीज पीपल ज्वाइन देयर हैंड्स एंड सेट अप एन ऑर्गेनाइजेशन. अब इन्होंने प्रोटेस्ट की, दीज पीपल प्रोटेस्टेड.
आप प्रोटेस्ट करने के आपको मेथड पता ही, डन टॉपिक आपने सिविक्स में किसी इन प्रीवियस चैप्टर ऑफ डन अबाउट प्रोटेस्ट कि कैसे लोग प्रोटेस्ट करते हैं बाय गिविंग कालो बंद धरनास रैलीज ये सब. तो यहाँ पे भी सब कुछ ऐसे ही हुआ, चक्का जाम किया इन लोगों ने, रैलीज की, रोड्स ब्लॉकेड की, जैसे फार्मर्स करके बैठ गए थे रोड्स ब्लॉकेड, सब कुछ इन लोगों ने भी सब कुछ वैसा ही किया एंड प्रोटेस्टेड फॉर देयर राइट्स. अब बदले में इन रेस्पॉन्स टू देयर प्रोटेस्ट, जैसे अभी पीजेंट्स के लिए गवर्नमेंट ने अपना एक आंसर दिया कि गवर्नमेंट वुड सॉल्व देयर प्रॉब्लम्स, उस जो एक्ट है उसे अब गवर्नमेंट उसमें चेंजेस करेगी. तो यहाँ पे क्या हुआ, इन रेस्पॉन्स टू देयर प्रोटेस्ट, अब क्योंकि ये लोग रोड्स ब्लॉक की हुई थी इन्होंने एंड रैलीज हो रही थी एंड जगह जगह प्रोटेस्ट हो रहे थे, चक्का जाम कर रहे थे ये, तो गवर्नमेंट ने क्या किया, गवर्नमेंट क्रिएटेड अ कमेटी, गवर्नमेंट को एक कमेटी बनानी पड़ी. अब कमेटी ने क्या किया, रिकमेंडेड दैट फिशिंग राइट्स टू बी ग्रांटेड टू द विलेजर्स फॉर देयर लाइवलीहुड. उस कमेटी ने फिशिंग राइट इन लोगों को दे दिए, दोबारा दे दिए फिशिंग राइट, क्योंकि ये लोग प्रोटेस्ट कर रहे थे. तो गवर्नमेंट को एक कमेटी सेटअप करनी पड़ी एंड दैट कमेटी गेव फिशिंग राइट टू दीस पीपल. इन 1996 मध्य प्रदेश में गवर्नमेंट डिसाइडेड टू गिव टू द पीपल डिसप्लेस्ड जो थे इनको फिशिंग राइट दे दिए, जो डिसप्लेस्ड हुए थे ना लोग फॉरेस्ट डवेलर्स, इन 1996 गवर्नमेंट गेव देम फिशिंग राइट, के ये लोग फिशिंग राइट, इनको फिशरमैन को फिशिंग राइट दे दिए. अब जनवरी 1997 में 33 विलेजेस के विलेजेस ऑफ तवा स्टार्टेड अ न्यू ईयर विद द फर्स्ट फिश कैच. 1997 में इन्होंने दोबारा फिश कैच करनी शुरू की, दोबारा अपना ऑक्यूपेशन स्टार्ट किया, फिशिंग ऑक्यूपेशन, और एक नए साल के साथ इन्होंने उसको सेलिब्रेट किया. तो तवा मत्स्य संघ जो है ना, ये फिशरमैन को सिर्फ उनके राइट्स के लिए नहीं लड़ा अगर किसी फिशरमैन को कोई फाइनेंशियल प्रॉब्लम होती तो तवा मत्स्य संघ गिव लोन्स, ये उन लोगों की एसोसिएशन थी ना, तो ये फंड्स कलेक्ट करते होते थे एंड अगर किसी फिशरमैन के पास कोई प्रॉब्लम होती, जैसे उसके पास नेट नहीं है, तो उसके पास जैसे कोई इक्विपमेंट नहीं है, उसको प्रॉब्लम आ रही है, फैमिली में प्रॉब्लम आ रही है, तो ये तवा मत्स्य संघ गिव लोन टू द पीपल. तो फिशरमैन को लोन भी देते थे रिपेयरिंग के लिए, जैसे रिपेयर करने के लिए या नई नेट खरीदने के लिए उन्हें लोन दे देते थे किसी को भी अगर प्रॉब्लम आती. इट मीन्स तवा मत्स्य संघ ने सिर्फ लोगों की हेल्प नहीं की इनके राइट्स के लिए, सिर्फ इनको इनके राइट्स नहीं दिलवाए, ऑल्सो हेल्प देम इन पुअर कंडीशन. अगर इनकी फाइनेंशियल कंडीशन पुअर होती तो तवा मत्स्य संघ इन लोगों को लोन भी देता. ठीक है, अब हुआ क्या था, नाउ लिसन केयरफुली. इस चैप्टर में आपने सबसे पहले तो पढ़ा कि कैसे लोग अपने राइट्स के लिए लड़ते, अभी मैंने वो भी करवाना है, लिविंग डॉक्यूमेंट है हमारा कॉन्स्टिट्यूशन. तो हमने कहा, मैंने कहा था कि फॉरेस्ट ड्वेलर्स को प्रॉब्लम आई थी, जब भी गवर्नमेंट डैम्स और सेंचुरीज बनाती है ना, तो बहुत से लोगों को उन एरियाज में से बाहर निकाल दिया जाता है और वो होते कौन है, फॉरेस्ट ड्वेलर्स. ये लोग वैसे ही बहुत पुअर होते हैं. When government built sanctuaries or dams, government displaced many people from that areas. उनको बाहर निकाल दिया जाता है without giving any kind of compensation. कोई इन्हें compensate नहीं करती, government इन्हें उस area में से बाहर निकलने के लिए बोल देते हैं. Mostly ये लोग poor होते हैं and their work as well as their children's schooling दोनों ही disturb हो जाती हैं. अब अगर किसी को किसी एरिया में से निकाल दिया जाए, अगर वहां पे कोई भी स्कूल है, आंगनवाड़ी से है, तो उनके बच्चों की स्कूलिंग भी डिस्टर्ब होती है. ठीक है, तो उनका सोर्सेज ऑफ लाइवलीहुड सब खत्म, ऑक्यूपेशन खत्म, शेल्टर खत्म, साथ में उनके बच्चों की स्कूलिंग भी डिस्टर्ब हो गई बिकॉज गवर्नमेंट ने उन्हें डिस्प्लेस कर दिया. अगर ये लोग गवर्नमेंट की बात नहीं भी मानते तो पनिशमेंट्स वर स्ट्रिक्ट पनिशमेंट्स आर गिवन टू दीज पीपल. इन लोगों को स्ट्रिक्ट पनिशमेंट दी जाती है. They have to leave those areas. ठीक है, तो इस वजह से तवा मत्स्य संघ एक ऑर्गेनाइजेशन, आपको इतना सा याद रखना है कि how people struggle for equality. कैसे ये लोगों ने struggle की, fishermen struggle through तवा मत्स्य संघ. इन्होंने अगर अपने, अगर ये आराम से चुपचाप बैठ जाते, प्रोटेस्ट ना करते, तो शायद गवर्नमेंट कुछ ना करती.
अब इन्हें फायदा क्या हुआ, थ्रू दिस ऑर्गेनाइजेशन इन्हें क्रिश्चियन बैंक वापस मिले और साथ में आप बोलते थे तवा मदरसा संघ ने इनको लोन भी दिए, अगर इनके नेट को नेट की रिपेयर थी या किसी पर्सन या फिशरमैन ने न्यू नेट खरीदनी थी तो तवा मदरसा संघ हेल्प द पीपल, दोस फिशरमैन पुअर फिशरमैन की हेल्प करते थे तवा मदरसा संघ वाले। नेक्स्ट, इंडियन कॉन्स्टिट्यूशन इज अ लिविंग डॉक्यूमेंट। तो इस चैप्टर में आपने पहले तो पढ़ा लर्न द टॉपिक्स विच यू हैव रेड इन दिस चैप्टर। फर्स्ट ऑफ ऑल इक्वालिटी, कॉन्स्टिट्यूशन ने हमें राइट टू इक्वालिटी दिया, इक्वालिटी देने के बाद भी दिस इज अवर फर्स्ट फंडामेंटल राइट ना, राइट टू इक्वालिटी, बट स्टिल लोगों के साथ कहीं ना कहीं इनजस्टिस होता, स्टिल पीपल आर फेसिंग इनइक्वालिटी, स्टिल देयर इज इनइक्वालिटी, पीपल आर डिस्क्रिमिनेटेड, चाहे गवर्नमेंट हैज गिवन, कॉन्स्टिट्यूशन हैज गिवन अस राइट, पर फिर भी कहीं ना कहीं लोगों को प्रॉब्लम्स फेस करनी पड़ती हैं। ओम प्रकाश, ऑन द बेसिस ऑफ कास्ट उसे स्कूल में फेस करनी पड़ी, ठीक है। इट मीन्स हमारे राइट टू इक्वालिटी हमें दिखता क्या कहता है, नो डिस्क्रिमिनेशन ऑन द बेसिस ऑफ कास्ट, नो डिस्क्रिमिनेशन ऑन द बेसिस ऑफ रिलीजन, नो गैप बिटवीन रिच एंड पुअर, इक्वल जॉब अपॉर्चुनिटीज आर गिवन टू ऑल, ठीक है। कहां इक्वल जॉब अपॉर्चुनिटीज दी, तवा मदरसा संघ वालों ने फाइट की, इक्वल जॉब अपॉर्चुनिटीज तक नहीं दी थी। देखो कैसे, क्योंकि जब गवर्नमेंट का होल्ड हुआ तो गवर्नमेंट ने प्राइवेट कॉन्ट्रैक्टर को राइट दे दिया, प्राइवेट कॉन्ट्रैक्टर ने लोकल लोगों को जॉब ही नहीं दी, तो उन्होंने बाहर से वर्कर्स हायर किए एट नो वेजेस, तो इट मीन्स ये भी वायलेट हुआ। इक्वल जॉब अपॉर्चुनिटीज आर गिवन टू ऑल, लोकल लोगों को तो इग्नोर कर दिया गया, ये सब कुछ। फिर भी इतना सब कुछ होने के बाद भी जो इट्स अवर फंडामेंटल राइट, स्टिल पीपल आर फेसिंग डिस्क्रिमिनेशन। अगर तो हम फेस करते हैं, आवाज उठाते हैं, देन गवर्नमेंट विल श्योरली गिव अस जस्टिस। अगर हम आवाज ही नहीं उठाएंगे तो किसी को कुछ लेना देना नहीं है, इनजस्टिस हो रहा है, यू आर फेसिंग फिशरमैन या फिर आप कह लो फॉरेस्ट वालेस, फॉरेस्ट ड्वेलर्स या आदिवासी जो लोग होते हैं वो वैसे ही कट ऑफ फ्रॉम द सोसाइटी है। इकोनॉमिक स्टेटस इन लोगों का लो, ठीक है, इकोनॉमिकली एजुकेशनली बैकवर्ड है ये लोग, एजुकेशनली भी ये लोग बैकवर्ड है, तो ये लोग फॉरेस्ट ड्वेलर्स हैं, ठीक। इनको इतने रूल्स एंड रेगुलेशन भी नहीं है फॉलो करते, अलग तरह के लोग हैं। तो जब भी कभी गवर्नमेंट डैम बनाए या फिर सेंचुरीज बनाती है तो दीज पीपल वर डिसप्लेस्ड फ्रॉम द फॉरेस्ट एरियाज, गवर्नमेंट इनको बाहर निकालना ही था, दीज पीपल आर डिसप्लेस्ड फ्रॉम द फॉरेस्ट एरिया, इनको निकाल देती है गवर्नमेंट फॉरेस्ट एरियाज में से। और आपने पढ़ा भी है कि निकाला भी था वहाँ पे सतपुरा फॉरेस्ट के फॉरेस्ट वायलर्स को, मध्य प्रदेश, तो आपके सामने एग्जाम्पल भी है, ठीक है। तो गवर्नमेंट इनको बाहर कर देती है। अब जैसे इनको बाहर करते हैं तो क्या क्या इनका डिस्टर्ब होता है, फर्स्ट ऑफ ऑल उनके ऑक्यूपेशन शेल्टर ही चले गए, दे लॉस देयर सोर्सेज ऑफ लाइवलीहुड एंड एजुकेशन ऑफ इनके बच्चों की स्टडीज होती है, दैट इज आल्सो डिस्टर्ब, वो भी डिस्टर्ब हो जाती है। तो दीज पीपल प्रोटेस्ट, अब ये लोग प्रोटेस्ट करते हैं, प्रोटेस्ट कैसे करते हैं, यू नो इट वेरी वेल, रैलीज, चक्का जाम, या फिर आप कह सकते हो रोड्स को ब्लॉक कर लेते हैं, ठीक है, वायलेंट हो जाते हैं कई बार ये लोग, तो इस वजह से ये लोग प्रोटेस्ट करते हैं। अब गवर्नमेंट ने डैम बनाना था तवा रिवर मध्य प्रदेश में, डैम स्टार्ट हुआ 1958 में, ठीक, बनना शुरू हुआ एंड दैट डैम वाज कंप्लीटेड इन 1978। अब जब ये डैम कंप्लीट हो गया ना तो उस पीरियड में जो 20 इयर्स लगे इन लोगों को वहां से बाहर निकाल दिया गया कि आप इन एरियाज को छोड़ दो, डैम बनाते वक्त इनको बाहर कर दिया। अब इन्होंने अपनी एक ऑर्गेनाइजेशन सेटअप की, आपने बस इतना साल याद रखना है कि एक ऑर्गेनाइजेशन थी, दैट वाज तवा मदरसा संघ। अगर पेपर में आए तो इसका मीनिंग बताओ, टी एम एस वर्ड देके पूछा जाता है, राइट ऑफ स्कूल फॉर्म, कहाँ पे बनी, क्यों बनी, किन के राइट्स के लिए लगी, तो ये सब कुछ आपको क्लियर होना चाहिए। टी एम एस मीनिंग तवा मदरसा संघ, तो आपको इतना सा याद रखना है कि ये इन्होंने बनाई फिशरमैन उन्होंने बनाई, व्हेन दे वर डिस्प्लेस्ड फ्रॉम द सतपुरा फॉरेस्ट उन्होंने बनाया, एज दे वर नॉट गिवन
fishing right. They lost their sources of livelihood. They formed an organization. ये वाली organization बन गई. अब इस organization ने क्या क्या किया? Fought for the rights of fishermen. इनके rights के लिए लड़ी. Protest हुए जगह जगह. ठीक है. Different different area के तबा के different different villages के लोगों ने इनको join किया. Protest हुए. अब गवर्नमेंट को उन प्रोटेस्ट का आंसर मतलब गवर्नमेंट को झुकना पड़ा क्योंकि जगह जगह प्रोटेस्ट हो रहे थे. तो गवर्नमेंट को एक अपनी एक कमेटी सेटअप करनी पड़ी और उस कमेटी ने कहा कि फिशिंग राइट शुड बी गिवन बैक टू दीज पीपल. इन 1994 में इन्हें फिशिंग राइट्स वापस मिल गए. गवर्नमेंट ने पहले तो आपको पता ही है कि प्राइवेट कॉन्ट्रैक्टर्स को राइट दे दिए थे. गवर्नमेंट फिशिंग राइट टू प्राइवेट कॉन्ट्रैक्टर्स. प्राइवेट कॉन्ट्रैक्टर्स ने इन लोगों को लोकल लोगों को जॉब्स दी नहीं. किसको दी? उन वर्कर्स को जो लो वेजेस पे वर्क करते थे. बाहर से उन्होंने सारी लेबर मंगाई तो इन लोगों को उन्होंने जॉब्स भी नहीं दी. अब 1994 में गवर्नमेंट हैज टू गिव फिशिंग राइट्स टू दीज पीपल अगेन. गवर्नमेंट को वापस देने पड़े. अब 1997 में दीज पीपल सेलिब्रेटेड न्यू ईयर विद द फर्स्ट फिश कैच. तो उन्होंने फर्स्ट 1997 का जो न्यू ईयर था ना कैसे सेलिब्रेट किया? फर्स्ट फिश कैच के साथ के हम वापस अपने काम पे आ गए. तो तवा मत्स्य संघ जो था ना सिर्फ इनके राइट्स के लिए नहीं लड़ा, इनकी फाइनेंशियल प्रॉब्लम्स को भी सॉल्व कर रहा. तवा मत्स्य संघ इन्हें लोन देता था, फिशरमैन को लोन देता था. किस बात के लिए लोन? टू बाय नेट्स और फॉर द रिपेयर ऑफ द नेट्स. क्योंकि फिश कैच के लिए नेट चाहिए. तो दीज पीपल कैन इफ अगर किसी को नेट खरीदनी थी तो तवा मत्स्य संघ ने लोन देता. तो ये सब कुछ हुआ. अब हमने पढ़ा तो अवर कॉन्स्टिट्यूशन इज अ लिविंग डॉक्यूमेंट. अब जब हमारा कॉन्स्टिट्यूशन बना तो ये सारे चेंजेस कॉन्स्टिट्यूशन में होते जा रहे. जो जो नए नए रूल्स एंड रेगुलेशन, जैसे अगर हमारे कॉन्स्टिट्यूशन बने रिजिड होते तो वो जैसा कॉन्स्टिट्यूशन 1950 में हमें दे के गए थे, अगर रिजिडिटी होती, अगर रिजिड होता हमारा कॉन्स्टिट्यूशन तो कोई भी फिर चेंजेस नहीं होने थे. जो था वैसे ही रहना. फिर उसमें चेंजेस नहीं होने थे क्योंकि जो लिख के गए हमारे फेमस, हमें वही फॉलो करना पड़ना. तो हमने बैकवर्ड भी कहीं ना कहीं हो जाना था क्योंकि हमने पुरानी बातें मान ली थी. तो हमारे फेमस ने काम किया, उन्होंने हमारे कॉन्स्टिट्यूशन को फ्लेक्सिबल बना दिया. रिजिड एंड फ्लेक्सिबल दोनों है. अवर कॉन्स्टिट्यूशन इज रिजिड एंड फ्लेक्सिबल. ठीक है. कॉन्स्टिट्यूशन में चेंजेस करना इजी वर्क नहीं है, बट चेंजेस हो भी रहे. चेंजेस आर मेड इन द कॉन्स्टिट्यूशन अकॉर्डिंग टू द नीड ऑफ टाइम. जैसे जैसे टाइम के अकॉर्डिंग जरूरत पड़ती है तो उसमें चेंजेस होते हैं. फॉर एग्जाम्पल आज की जनरेशन में आप बच्चे हो, ठीक है, आप बहुत एडवांस हो. आपके दादी मम्मा आप जितने एडवांस तो नहीं होंगे ना. मम्मा नो डाउट मम्मा एडवांस होगी. दादी मम्मा तो इतने, दादी नानी वो तो इतने एडवांस नहीं ना होंगे. आप बच्चों ने उन्हें चेंज कर दिया, आप उनमें चेंजेस ले आए. आपने उन्हें इंटरनेट चलाना सिखा दिया, फेसबुक चलानी सिखा दी, व्हाट्सएप सिखा दिया, आप चेंजेस लेके आए. अगर वो रिजिड होते, सब कुछ घर में रिजिड रहता तो आपको भी मना करते कि नहीं आपने भी नहीं सीखना ये. तो अगर आप रिजिड होते तो क्या हम आप बच्चे आज जैसे घर पे बैठ के न्यू टेक्नोलॉजी के फायदे उठा रहे हो, यू आर स्टडिंग एट होम, ऑनलाइन क्लासेस लगा रहे हो, तो क्या ये सब चेंजेस होते? हम तो बैकवर्ड रहते. हमने तो आप बच्चों को तो चांस ही नहीं मिलने थे न्यू टेक्नोलॉजी सीखने के. तो ऐसा ही हमारा फेमस ने देखो कितनी अच्छी बात की, उन्होंने कॉन्स्टिट्यूशन को रिजिड एंड फ्लेक्सिबल बनाया. इतना भी आप बच्चे हो, आप इतने भी डिमांड्स नहीं हो कि आपने क्लास लगाई फिर भी आपके ऊपर नजर अपीयरेंस की कि बच्चा मोबाइल यूज कर रहा है तो किस पर्पज के लिए यूज कर रहा है. है ना, आपके ऊपर उनकी नजर भी रहती है. आपका ध्यान रखते हैं हमारे बाप का. ठीक है, इतने भी एडवांस नहीं है कि बच्चे को दे देगा और भूल जाओ, कोई बात नहीं बच्चा जो मर्जी यूज करे वो. ऐसा ही कॉन्स्टिट्यूशन है. कॉन्स्टिट्यूशन में चेंजेस हो सकते हैं बट इट्स नॉट इजी टू मेक चेंजेस. ऐसा नहीं है. ठीक है, अगर कॉन्स्टिट्यूशन में चेंजेस करने हैं ना तो उसके लिए अप्रूवल ऑफ बोथ द लेवल चाहिए. बोथ द लेवल मीन सेंट्रल एंड स्टेट गवर्नमेंट की अप्रूवल चाहिए. ये नहीं है कि कल को सेंट्रल गवर्नमेंट खुद ही अकेली कॉन्स्टिट्यूशनल चेंजेस कर लेगी. वो ऐसा नहीं है. 50% ऑफ स्टेट्स की भी अप्रूवल चाहिए होती है. तो इट मींस कॉन्स्टिट्यूशन में चेंजेस करना इज नॉट इजी चोर. बट चेंजेस कैन बी मेड अकॉर्डिंग टू द नीड ऑफ टाइम. चेंजेस होते हैं अकॉर्डिंग टू द नीड. जैसे जरूरत पड़ती है चेंजेस कैन बी मेड. ठीक है,
पोजिशन अगर चेंजेस हो रहे हैं बच्चे, तो आप अपने आप बताओ कि वो एक क्लोज बुक है कि वो एक लिविंग डॉक्यूमेंट है. इट्स अ लिविंग डॉक्यूमेंट. वो क्लोज्ड बुक नहीं है कि फ्रेमर्स बना गए और वो पढ़ी है. ऐसा तो नहीं है ना हमारा कॉन्स्टिट्यूशन. चेंजेस आर मेड इन अवर कॉन्स्टिट्यूशन अकॉर्डिंग टू द नीड ऑफ टाइम. इट्स नॉट अ क्लोज्ड बुक. ये क्लोज्ड बुक नहीं है. इट इज अ लिविंग डॉक्यूमेंट. ये एक लिविंग डॉक्यूमेंट है. इसमें चेंजेस टाइम टू टाइम अकॉर्डिंग टू द नीड ऑफ टाइम होते जा रहे हैं. ठीक है, तो इंडियन कॉन्स्टिट्यूशन इज अ लिविंग डॉक्यूमेंट. अब इसकी अगर मैं एग्जाम्पल बताऊँ तो आप कहना कि जब हमारा कॉन्स्टिट्यूशन बना था ना तो 395 आर्टिकल्स थे. आज की डेट में उसमें 448 आर्टिकल्स हो चुके. इट मींस बढ़ रहे हैं ना. और साथ में एक और बात सुनो, मोर देन 100 अमेंडमेंट एक्ट पास हो चुके हैं. अमेंडमेंट का मतलब होता है चेंजेस, चेंजेस करना. जो जो चेंजेस हो रहे हैं वो अमेंडमेंट एक्ट के थ्रू हो रहे हैं. आपको पता है जब कॉन्स्टिट्यूशन बना था तो उसमें हम कहते हैं जैसे आप प्रीएम्बल वाली लाइन पढ़ते हो कि अगर इंडियन कॉन्स्टिट्यूशन मेक इंडिया सॉवरन सोशलिस्ट सेकुलर डेमोक्रेटिक रिपब्लिक. तो जब कॉन्स्टिट्यूशन बना था ना उसमें ना तो सोशलिस्ट वर्ड था ना ही सेकुलर था. ना सोशलिस्ट था ना ही सेकुलर था जब बना था 1950 में. ये दोनों बाद में 1976 में ऐड हुए हमारे कॉन्स्टिट्यूशन में. दोनों वर्ड्स दोनों टर्म्स 1976 में आर्टिकल 42 के थ्रू ये ऐड हुए हैं. 1976 आर्टिकल 42 के थ्रू ये वाले दोनों वर्ड्स ऐड हुए. इट मींस कॉन्स्टिट्यूशन में चेंजेस हो रहे हैं. ठीक है, अकॉर्डिंग टू द नीड ऑफ टाइम. तो आज की डेट में अगर मैं बोलूं मोर देन 100 अमेंडमेंट एक्ट्स आर पास्ड, इतने सारे एक्ट्स पास हो चुके हैं. तो वो क्यों एक्ट पास हुए, तो मेक चेंजेस इन द कॉन्स्टिट्यूशन. अगर चेंजेस हुए जिस चीज में चेंजेस हो रहे हैं, जो चीज जो बुक रोज पढ़ रहे हो, आपकी सोशल साइंस की बुक आप रोज पढ़ते हो, ठीक है, या आप अपनी मैथ्स की बुक रोज पढ़ रहे हो सेवन की, तो इट्स अ लिविंग बुक. बाद में एट्थ में जाके ये क्लोज हो जानी है, तो ये लिविंग डॉक्यूमेंट नहीं रहना. बट कॉन्स्टिट्यूशन वो तो लिविंग डॉक्यूमेंट है, क्योंकि उसमें डेली अकॉर्डिंग टू द नीड ऑफ टाइम जब जब जरूरत पड़ती है उसमें चेंजेस कर रही है हमारी गवर्नमेंट. ठीक है, तो दैट इज नॉट अ क्लोज्ड बुक. अगर मैंने बताया तो है, अगर क्लोज होती तो हो सकता हम क्या रखते बैकवर्ड, तो हमें बहुत सी प्रॉब्लम्स फेस करनी पड़नी थी. जैसे जैसे सोसाइटी में जो जो रिक्वायरमेंट हुई, अगर उन्हें ठीक वे से समझा गया तो उसके अकॉर्डिंग कॉन्स्टिट्यूशन में चेंजेस भी किए गए. तो कॉन्स्टिट्यूशन इज अ लिविंग डॉक्यूमेंट. अब आपको समझ आई क्यों कॉन्स्टिट्यूशन लिविंग डॉक्यूमेंट है? बिकॉज चेंजेस आर मेड इन दैट. इट इज नॉट अ क्लोज्ड बुक. जो चीज क्लोज ही नहीं है, है ना, तो वो लिविंग है. वो तो लिविंग है, उसमें चेंजेस हो रहे हैं अकॉर्डिंग टू द नीड ऑफ टाइम. चेंजेस आर मेड इन द कॉन्स्टिट्यूशन. सो नॉट अ क्लोज्ड बुक. नाउ इज इट क्लियर?